जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं यूसी हाजी वाला से चौधरी मोहम्मद अली गुजर, जो चेयरमैन है यूसी हाजी वाला से। और चंद रोज़ कबल इन्होंने जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इनके साथ ही मौजा दे दड़ा है, जहाँ पे एक यूरोपियन पल्ट नौजवान जमान, जिसको मुहालफीन ने जो है वो पे दर पे वार करके और तशद्दुद करके उसकी टांग तोड़ दी, और बाद में खुद ही जो है वो मुबैना तौर पर अपने घर पर फायरिंग करवा के सियासी असर रसूख पर उन्होंने जो है वो उसी मदई के खिलाफ जो क्रॉस वर्शन करवाया। तो हम जानते हैं अभी मोहम्मद अली गुजर साहब से, गुजर साहब जो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जो आपने उस दिन इत्तेजाज किया था, उस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा कि उस इत्तेजाज का इंतजामिया ने आपको क्या हल निकाल के दिया और आपका केस कहाँ तक पहुँचा। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چوہان صاحب جناب جڑا جناب نے حکم دیتا ہے گل کیتی ہے میرے نام چند دن پہلے جڑی میں پریس کانفرنس کیتی ہے ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਏਜੰਡਾ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਜ਼ੁਲਮ ਅਤੇ ਜਬਰ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਆਦੀ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਵੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਡੱਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਡੱਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਰਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋ। ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾ ਇਮਾਨ ਦੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ। ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਬੀਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕਰਮ ਦੇ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁੰਬੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦਾ ਅਹਿਦ ਕੀਤੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁੰਬੇ ਵਾਸਤੇ, ਇਨਸਾਨ ਜਾਨਵਰ ਚਰੇਲ ਦਰਖਤ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਯੂਰਪ ਦੀ ਨਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਛੱਡ ਕੇ, ਦੋ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਨਾਰਵੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਇਸ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁੰਬੇ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠਿਆ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਰਦੇ ਦਮ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇਹ ਅਵਾਮੀ ਖਿਦਮਤ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਸਰ, ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਵਕੂਆ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਵਕੂਏ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਇੱਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੇਸੀ ਪੰਜਾਬੀ ਗੱਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਰਦਾ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਧਿਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਵੇ। ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜਨਾਬ ਨਾਂ ਹੈ ਹਾਜੀ ਵਾਲਾ। ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਬਸਤੀ ਦੇ ਚਹੁੰ ਸਾਡਾ ਅਤੇ ਉਲੀਆ ਕਰਾਮ ਨੇ, ਪੀਰ ਹਾਜੀ ਸੁਲੇਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ ਹਾਜੀ ਵਾਲਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ ਬਰਕਤਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਰ ਫਸਾਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਰਮ ਨਾਲ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸੈਟਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇਣ ਲੱਗਾ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਇੱਕ ਨਾ ਮੇਲਾ ਲੱਗਦਾ, ਉਹ ਸ਼ਾਹੀ ਅੱਲਾਹ ਰੱਖਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੇਲਾ ਲੱਗਦਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਰਕਸ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਮੌਤ ਦੇ ਖੂਹ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਮੌਤ ਦੇ ਖੂਹ ਅਸੀਂ ਨਿੱਕਿਆਂ ਹੁੰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ, ਜੂ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਲੈ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ, ਮੁਰਦੇ ਖਾਣੇ ਵਾਲੀ ਬਲਾ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਸੱਪ ਆ ਗਿਆ, ਖੋਤੇ ਖਾਣੇ ਵਾਲੀ ਬਲਾ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਮੌਤ ਦੇ ਖੂਹ 'ਤੇ ਸਰਕਸਾਂ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਬਲਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦੋ ਮੂੰਹ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਦੋ ਸਿਰ ਨੇ, ਕੀ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਸਸਪੈਂਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਹੁੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਹੁੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਸਰਕਸ ਦਾ ਜਾਂ ਮੌਤ ਦੇ ਖੂਹ ਦਾ ਫਿੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੁਗਨਾ ਆਲੀਆ ਕਾਮ ਦਿਖਾਓ, ਕਾਮ ਦਿਖਾਓ, ਕਾਮ ਦਿਖਾਓ। ਉਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਦੋ ਖੁਸਰੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜਨਾਬ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲੁਗਨਾ ਅਤੇ ਆਲੀਆ ਇਹ ਕਾਮ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਹੈ, ਨਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਖੋਤੇ ਖਾਣੇ ਵਾਲੀ ਬਲਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਮੁਰਦੇ ਖਾਣੇ ਵਾਲੀ ਬਲਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਵੀ ਹਾਜੀ ਵਾਲੇ ਇਹ ਮਾਮਲਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਆਵੇ, ਕੋ ਮਾਮਲਾਤ ਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਜ਼ੁਲਮ ਅਤੇ ਜਬਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਮੌਤ ਦੇ ਖੂਹ ਵਾਲਾ ਸਰਕਸ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ, ਕੰਮ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਕੰਮ ਦੇਖੋ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਲੀਆ ਅਤੇ ਲੁਬਣਾ ਇੱਥੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸਰਕਸ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਿਹੜੀ ਲੁਬਣਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮਸ਼ੀਰ ਚੌਧਰੀ ਵਜਾਹਤ ਹੁਸੈਨ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਖਸੂਸੀ ਚੌਧਰੀ ਫਰੂਕੁੱਲਾ ਚੌਧ, ਇਹ ਲੁਬਣਾ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨਾਜ਼ਰ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਸਸਪੈਂਸ ਨਾਲ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਆਲੀਆ ਸਾਹਿਬਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਮੌਕਫ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲੁਬਣਾ ਅਤੇ ਆਲੀਆ ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ,
मैं जरा सर्कस का एडे जरा सर्कस नलाण आला ना है चौधरी परवेज लाई ओदा ना है चौधरी वजाह सैन मैं वो सर्कस का जरा चेयरमैन है जरा डायरैक्टर है मैं पहले भी उन्होंने मुहातब किया है मैं हूं भी उन्होंने मुहातब कर रहा कि सर्कस यह जी लुबना ते आलिया ना यदा मेरा कोई जोड़ नहीं ना मेरा तो यह जी लुबना है ये नौ साल यह कई बंदे आखते हैं मोहम्मद अली गुजर गनमैन ते फलान मैं सदका मदीना पाक दा साडा जिहड़ा हाजी वाला मैं तरीख अपनी उदो भाणो ते माणक बजुर्ग तीन भाई सन उदे भी असी औलाद आ जिहड़े साडे सियासी मुहालफीन ने हाजी सफदर साहब अल्लाह उन्होंने जन्नत अल फरदोस आला मुकाम दे सियासत अपनी जगह काबले इतराम सन साडे बजुर्ग सन हाजी साहब फैमिली असी ये असी उदे की औलाद आ एक नंबरदारी हाजी सफदर साहब की फैमिली च एक नंबरदारी मोहम्मद अली गुजर की फैमिली बच्चे मोहम्मद अली गुजर कोई इंडिया का माजर नहीं मोहम्मद अली गुजर उदे की औलाद है दूसरे मेरे जेड़े सियासी मुहालफीन ने दूसरा भाणो की औलाद में दो नंबरदारिया ने एक बराणा बरादरी को एक चौधरी बरादर चौधरी बरादरी को जेड़े भाणो ने भाणो मेरे नानके ने लंबे करके आखते हैं हाजी मुमताज साहब चौधरी अंसर साहब गल ये सदका मदीना पाक दा मेरे मामू मेरे फुफीदार मेरे छोटे मेरे भाई मेरे भतीजे जिन्हों का नाँ है अंसर गुजर अरशद गुजर मेरे तू छोटा है नजीब गुजर वो तू छोटा है इजाज हसीब गुजर मनीक गुजर अब्दुलरहमान गुजर हसन गुजर हसैन गुजर एहसान उल्ला गुजर ये मेरे पुत्र के भतीजे ताई साल तू सदका मदीना पाक दा वी स्टोर ने कोलंबस शहर में जेड़े अमरीका जानते हैं कोलंबस शहर में दो साढ़े रेस्टोरेंट ने भी साढ़े स्टोर ने मैराथन सुनोको कंपनिया के पंप के स्टोर ने साढ़े जिन्हों को भुलेखा है कोलंबस शहर में जाके चैक कर ले जेड़े बंदे अमरीका रहने वाले ने चैक कर लैन भी साढ़े पंप के स्टोर ने दो रेस्टोरेंट ने जेड़े मैं ना ले ने मेरे पुत्र भतीजे इजाज तो मैं असं दो भाई इतने हाँ या मैं जेड़े दसिया हसीब मुनीब अब्दुलरहमान उस्मान नजीब गुजर चौधरी अंसर चौधरी अरशद ये मेरे पुत्र मेरे भांजे मेरे भतीजे तो असी हथा की मजदूरी करके असी ये करप टोले हार गलिया नालिया सड़कों के पैसे कट्ठे करके जेड़े गल करते हैं भी अपना वेड़ा सड़कों मदीमा पाक का इस इलाके पता है कोई माई दे लाल का जिड्डा फकीर का फार्म है कोई इस इलाके का माई का नाम गिन के दस जिले गुजरात एडा किसी का फार्म हो कोई पांच मंजिल पैंतल पाक का सदका हाजी वाले के फकीर का पांच मंजिल घर है दूसरे नंबर से जरा फकीर का डेरा पिंड सदका मदीना पाक का चाली की पंजाह कनाल तू घट नहीं है भी जेडे मेरा वेड़ा कछते ने मैं पहले भी अर्ज की है सदका मदीना पाक का जी मैं गल करना मैं पहले भी एक बार कहा मैं वह फकीर नहीं कि जरा जाके कुली पा ले मैं आजी ना अपने आप को फकीर आना मेरे नाम मुहम्मद अली है मैं उस निस्बत न मैं मेरे दरवाजे ले सगे हबीब मैं किसी का कुत्ता हाँ मैं इन्हें चवला है जेड़े लुबना त्यालिया ये किसी दुनियादार के कुत्ते बने ने मैं कायनात के बादशाह का कुत्ता हाँ जेड़ा क्यामत तू बाद भी बादशाह जेड़ा इतने भी बादशाह जेड़ा आखर तू बाद भी बादशाह है। दूसरी गल इन्हें गल की गनमैन मैं रज करना जिन्हों का बड़ा बरादरान मेरा पुत्र ओदा नाँ है हसन अली मेरी बेटी ओदा नाँ है फिजा अली मेरा पुत्र ते ती बाड़ियां दे दोतरे ने वो मेरे ब्रदर इन लॉ ने मेरे साले ने बड़ा बरादरान जिन्हां दा मैनूं ये गनमैन बनांदे ने दूसरा जिहड़ा हाजी सफदर साहब ने अल्लाह उन्हां नूं जन्नत वाला मुकाम दे मैं उन्हां दा शुक्रिया अदा करना उस फैमिली का ये सब तो पहले जिहड़ी लुबना है लुबना कौन है फरूकुल्ला चोर मशीर चौधरी वजाहत हुसैन मैं वीडियो दिखाना वह पहले लुबना इतने आई है कुला चोर वाली यह जी लुबना नौ साल ये एडी एक बदमाश है जी बना के पेश करते हैं पे नौ साल साढ़े को अमरीका काम करती रही है जदों शरीकों ने दबा के तू कढ़िया फाकू जाकू फलान टमकान ये नौ साल उत्थे छप के कोलंबस शहर में साढ़े को मजदूरी करता रहा अज भी यहाँ भरा तनवीर साढ़े को एक स्टोर दिता है जेड़े मैं गनमैन बनाते हैं पे जेड़े मेरी तरीख में गंदा करना चाहते हैं जेड़े वजाह सैन ने अगर राजीनामा कराया तो बंदे भी वजाह सैन ने मरवाए सर राजीनामा अगर नाता उस होया
मैं पहले भी दस्या मेरे ते हमला करके मेरा ही बंदा शहीद होके एक कतल दिया दो एफ आई आर ने अगर उन्हें राजीनामा कराया उस तो पहले दो कतलों का मेरे तक केस ही आ जी वाले दो मर्डर हो इन्हें नवा फसाद पाने की कोशिश की है। मैं शुक्रिया अदा करना हाजी सफदर फैमिली का उन्होंने कहा भी असी शारदे असी ज्याती के खिलाफ हाँ मेरे असी सियासत करनी है बाइज्जत करनी है बावकार करनी है जेड़ा लगता सही गल करेगा मैं उसका इहतराम करांगा जेड़ा ए लुबना ते आलिया बदमाशी करेगा मैं ये गल करना मेरा मुकाबला लुबना ते आलिया नाल नहीं मेरा मुकाबला ये जेड़ा सर्कस का डायरैक्टर है जिहदा नाम वजाह हुसैन है जिहदा नाम परेल लाइए जेड़ा को काफतूर उतरी हुई ब्लैक मिरर पार्टी है जेड़े कहते हैं थां थां ते जांदा है उहदा जवाब ममदली गुजर सब तो पहले सियासत का आगाज किया गुलाम सरवर पूछ नाल गुलाम सरवर पूछ ने शेर दे निशान ते इलेक्शन लड़िया सी ऐ जिहड़ी काफ शाब असर पार्टी मुस्लिम लीग नू ने जिहदा कैंडीडेट गुलाम सरवर पूछ सी ममदली गुजर ने गुलाम सरवर पूछ की सपोर्ट की अज भी ममदली गुजर जिहदा यार है उहदा यार है जिहदा मुहालफ है उहदा मुहालफ है मैं अज भी अपनी गल ते कायम हाँ गुलाम सरवर पूछ तो लैके अगर नवाबजादे ने वह भी लून बच्च ने तो मैं उन्होंने नाल हाँ अगर मलक हलीफ है वह भी मुस्लिम लून का प्रेजीडेंट रहा तो मैं वो नाल रहा अज चौधरी आबद रजा साहब साढ़े लीडर ने डिवीजन के प्रेजीडेंट ने और मुस्लिम लीग लून नू लीड कर रहे हैं डिवीजन के प्रेजीडेंट ने मैं ये दसना चाहना ये जी लुबना तो आलिया ये मेरा जोड़ नहीं ये जी आल है आलिया ये लोगों मैं आजाद कर दिया ये पहले इन्होंने ना तब्दील होते रहते हैं ये पहले हाजी वाले पप्पू के नाते जाने जाते सज आलिया का किरदार अदा कर रहे हो मैं दस दिता आलिया तो लुबना कौन है हर साल मेला साढ़े लगता है और सर्कस से आलिया का तो लुबना का जोड़ा किरदार है मौत के खूह से होंगे तो या सर्कस में होंगे दूसरी गल गजनफर गोल से अगर मैं फैरन करवाइए तो गजनफर गोल जाने तो मैं जाना एक गजनफर गोल के साले ने तीसरी गल जिन्हें पिंड परचे पहले दो मर्डर होए ने कड़िया ले होने एक बल्टन साढ़ा होया एक दूसरे पास होया वह भी अल्लाह ने कर्म किया मेरा भरा वो जाज गुजर तीन साल जेल में रहा वो साढ़ा राजीनामा हो गया गल खत्म हो गई जेड़ा पंजवा कतल होया वो मेरे तो दो तीन हमले हुए हैं गल ये कि जोड़ा मामला असल उन्होंने वेख्या जाए मैं ये गल की इंतजामिया मजबूर करते हैं बेबस करते हैं दूसरी जी गल है गनमैन की गल क्लीयर हो गई बड़ा बरादरान मेरे रिश्तेदार ने मेरे बच्चों के नानके ने मेरा पुत्र तो तीन नारवे ने और बड़ा बरादरान के दोतरे ने जोड़ा हाजी सफदर फैमिली मैं तुम्हें दस रहा वह भी उदे की औलाद ने मैं भी उदे की औलाद हाँ एक लंबरदारी उन्होंने को एक लंबरदारी साढ़े को हाजी वाले की दूसरी गल मैं दसना पा जे गनमैन लोग होंगे ने और पैसे लैके फलान जे मनु गनमैन पे बनाते हैं नौ साल साढ़े स्टोर से काम करके उतू पाल के आए रहे जी लुबना है जी कुला चोर वाली जिदा नाम फरूक है जरा मशीर वजीर है चौधरी वजाह हुसैन बने है मेरा मौकफ है मैं जो गल की मैं चौक के सजाए मौत दे सकते हो किसी बंदे ने मैं अच भी अपनी गल तो कहम हाँ साढ़े बंदे की लत भजी अगर मोटरसाइकिल तू डेग के लत भजी हो मेरी उही गल है मैं सजाए मौत हाजी वाले चौक दी जाए दूसरी गल मेरी उही गल है कि अगर साढ़े बंदे की मोटरसाइकिल तू डेग के लत टुटी हो मैनू हाजी वाले चौक सजाए मौत दी जाए दूसरी गल इंतजामिया का किरदार मैं पहले भी कहा इंतजामिया मजबूर किया जा रहा है इंतजामिया मजबूर करते हैं कल मैं डीपीओ ऑफिस गया इन्हों के बदमाश यह जी लुबना कुला चोर तू वजाह हुसैन ने टोरी है पहले मेरे भाइयों के घर अब्दुल जब्बार बाली मेरा भाई है सियासत साड़ी वक्री है पहले वो कोल गए ने फिर उत्थे गए ने उत्थे चलो इन करिए फलान करिए लुबना उत्थे जाके बंदूकों ने उत्थे रखी ने बंदे ना उत्थे पाए ने बदमाशी ये मैं पहले भी कहा नाले चोर ते नाले चतर अल डीपीओ ऑफिस असी गए हाँ साड़िया गड्डिया अलीट फोर्स लिया के सारिया मेरिया गड्डिया चैक कीतिया ने नवाबजादा का ताहिर मुल्क भी नाल सी साडा कैंडीडेट है जिशान जिशान भी नाल सी सारे सानू गड्डिया ते साडे मुहालफिना नू मेरे उत्ते इत्थे लिया के बंदूकां ते गनमैन ते सारा कोई रेप मैं पहले भी कहा जेड़ा झूठा परचा खारज होना चाहिए जेड़े असल मुलजम ने उन्हां दी बंदूकां बरामद करके उन्हां ते एफ आई आर दी जाए यह जेड़ा मासूम बने हुसैन लई बड़ी पॉलिसी चेंज है हुसैन लई सुते है हुसैन लई जेड़ा तोड़दा जेड़ा उहदा प्यू भेजदा उहनूं लुबना नूं जाके चैक कर दी की असल कायक ने
इंतजामिया कहते जो असल है वह करो, फिर तो मैं नहीं बनता। यह लुबना ना मैं डरान लगे, ये लुबना ते आलिया फकीर का कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। कायनात के बादशाह ने फरमाया वह तो इज्जो मन तशाओ वह तो जिलो मन तशाओ, मैं कायनात का बादशाह जिन्हू चाव इज्जत दया, जिन्हू चाव जिलत दया। ना किसी को जिंदगी है, कोई किसी का कुछ नहीं अदा कर सकता। अपना अपना किरदार लैके जाना हिसाब मैं देना अपना अपनी कबर में। मेरा मिशन आवाम नाल अल्लाह के कुंभे नाल प्यार है। अल्लाह का कुंभा है इंसान जानवर चिरिंद परिंद। दूसरी गल मैं कही सी तुहानू, मैं जिहड़ा पहली दफा जिला कौंसल का मैंबर बनया, दूसरी दफा मैं बिला मुकाबला नाजम बनया, तीसरी दफा सदका मदीना पाक का मैं चेयरमैन बनया, जिहड़ा मैं एम पी ए का एक दो इलैक्शन लड़िया वह वजह सैन नूं हराण वास्ते लड़िया, मैं उहदा एम पी ए ते उहनूं वी हराया। चौथा इलैक्शन जिला चेयरमैन का, पूरे जिले के चेयरमैन ने उन्होंने थ्रेड करने की कोशिश की है। सब तो पहले ममदली गुजर ने चौधरी तनवीर चौधरी आबद अपने डेरे ते लिया के पूरे चेयरमैन नूं खाना खवाया, तो मैं उन्होंने निंदरा वापस किया। मैं कभी किसी का निंदरा छड़िया नहीं, मैं वापस करना, वापस करना, डबल करके करना, वापस करना। अच्छा चौधरी साहब, एक तुहाडे तों इल्जाम लाया कि तुसीं किसे इश्तिहारियां नूं जिहड़ा ओह 35 लख रुपए दित्ता है आसन दे दर्द नूं मरवाउण वास्ते, कतल करवाउण वास्ते, इहदी असल गल की है? की कोई ऐसी गल है विच? देखो आसन दे दर कोई मेरा शरीक नहीं, आसन दे दर छोटा भाई है। गल इह वी उहनां दा आसन दा ते मजीद होरां दा मसला बणिया। मैं तो सिर्फ एक ही गल करना कि मैं सिर्फ इन्ना समझिया नहीं, मैनू यकीन है, कन्फर्म है, तो मैं इस तरह गल कर रहा। आसन मेरा कोई शरीक नहीं, आसन मेरा छोटा भाई है। जिस वक्त असं थाने गए हैं आसन के ससुराल हाजी वाले ने, मैं थाने बह के भी कहा जी ये मेरे मामे के पुत्र ने, यह आसन मेरा छोटा भाई है, यह मजीद होर भी भाई ने। इन्हों का मस्जिद च बह के मामला अगर इन्हें फैरंग की है परचा इन्हें तो दे छोड़ो। मैं उन्हों का भी नहीं किया जो उन्हें दिती, मैं क्या साड़ियां बंदियां ने फैरक की है, इन्हें परचा भी दो बंदूखा भी दे। कुराने पाक तो वो मुनरफ हो गए, ये तो बदमाशी करते ने पे को काफ दे ब्लैक मेलर टोला। आसन कोई मेरा शरीक नहीं, ना मेरा जेडे गल करते ने 5 से 17 वोट के, 5 वोटों ना चेयरमैन नहीं बनन होंदा ते 17 वोटों ना चेयरमैन नहीं बनन होंदा। जेडी गल कर दे देना सारे दे देना जी बैठे ने गिनती करके के घर के 5-5 वोट भी नहीं आने लगे। बहरहाल आसन छोटा भाई आसन मेरा शरीक नहीं, ये मामला इन्हों का है। यह लुबना ते आलिया ते इन्हों के जो डायरेक्टर ने ना चुक के ना, मैं ये गल पे करना कि ना मेरा लुबना तो आलिया मेरा मुकाबला है को काफ दे ब्लैकमेलर ना जेड़े बदमा, मैं मुंड फड़ना पांद नहीं फड़ता। अच्छा, ये बजाज सैन बदमाशी करा रहा है। अगर इंतजामिया मैं पहले भी किया किसी पुलिस अफसर ने डीपीओ दफ्तर भी गया, हूँ फिर कल का टाइम किसी पुलिस अफसर ने बुलाना जिस बंदे नूं परचा एक मदई है दोबारा वो तुम फायरिंग का परचा दे देंगे हो, वो किस तरह आवे थाने? मतलब साढ़े बंद ने FIR दी है, उस तो बाद फायरिंग करके साढ़े तो FIR दी, सानू बुला इन्हें कहने जाना जेडे मुलजम ने सानू, मैनू किसी का कोई डर नहीं। बंदे कहते 25 लाख 30 लाख मनू ए कमजोर लोगों का मैं नाले 74। अच्छा चौधरी साहब, एक चीज़ है कि तुसी डायरेक्टली एक वादे पैगाम जिहड़ा वो चौधरी परवेज भाई और चौधरी बजाज साहब नूं दिंदे हो, लेकिन कोई ऐसा सबूत प्रूव है जिहदे नाल तुसी साबित कर सको कि हर चीज़ जिहड़ी है उन्हां दे आखण ते हुंदी भी बिल्कुल हो सकदा है? एसन दा ते चौधरी फरूक दा जिहड़ा आपस च कोई ज़ाती तल्लुक होवे, फिर ओह अपना नुमाइंदा खसूसी बजाज सैन फिर ला देण नालों फिर आ जाए फरूकुल्ला चोर आ जाए, जैद आ जाए, बकर आ जाए, पूरा पाकिस्तान आ जाए, पूरा पाकिस्तान दुश्मन हो, अल्लाह तला के भीम सलम नार हो, कुछ नहीं हो सकता। पूरा पाकिस्तान सज्जन हो, अल्लाह तला के भीम सलम की तरफ दिन माड़े हो, पूरा पाकिस्तान कुछ नहीं कर सकता। अगर वह नुमाइंदा खसूसी है, मैं वीडियो पेश करना नुमाइंदा खसूसी, फिर कदा नुमाइंदा जो वजह से यह नहीं पता कि मेरा नुमाइंदा शर फैला रहा है, मेरा नुमाइंदा इसलिए भी नुमाइश कर रहा है, मेरा नुमाइंदा डरा रहा है, मैं वीडियो पेश करांगा जनाब जी। सही। अच्छा चौधरी साहब, हम तुम एक चीज़ दसो कि
ਤੁਹਾਡੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ MNA ਔਰ MPA ਆਪਣਾ ਉਹਨਾਂ ਅੱਛਾ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਸੋਰੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਸਨ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸਿਪਾਹੀ ਹਾਂ ਕਿਹਦਾ ਸਾਦਤ ਨਵਾਜ਼ ਦਾ ਵਜਾ ਸੈਨ ਦਾ ਸੈਨ ਲਾਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸਿਪਾਹੀ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਕਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਲੁਬਣਾ ਫਰੂਕੁਲਾ ਚੋਰ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੀ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਡਰਾਮੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸਾਡਾ ਸਾਡਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਉਹ ਸਿਪਾਹੀ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੈਂ 25 ਰੁਪਈਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਦੇਣੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੇ 25 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਐਡਾ ਰੇਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ 25 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਮੈਂ ਆਸਣ ਦਾ ਦੇ ਸਕਦਾ ਇਹ ਲੁਬਣਾ ਅਤੇ ਆਲੀਆ ਦੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਰਵਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੇਟੇ ਪਾਉਣ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਭ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਅੱਗੇ ਔਰ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਇੱਕ ਤਸ਼ੱਦਦ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹਟਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਚੌਧਰੀ ਬਰਾਦਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਹਰ ਪਾਸੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਮਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਕੂਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਹੱਲ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੋਈ ਪਰਿਆ ਤੌਰ ਬੈਠ ਕੇ ਦੋ ਪਿੰਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢ ਲਵਣ ਬਜਾਏ ਇਸ ਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮਜ਼ੀਦ ਨਵੀਂ ਜੰਗ ਨੂੰ ਦੱਬ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਹੱਲ ਨਿਕਲਿਆ ਚੌਧਰੀ ਬਾਲੀ 2-3 ਦਫ਼ਾ ਉਸ ਪਰਿਆ 'ਚ ਗਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੌਧਰੀ ਬਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਕਿੱਲੇ ਪੱਟੇ ਸਾਰਾ ਉਹ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਪਹਿਲੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਡੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਛੋਟਿਆਂ ਛੋਟਿਆਂ ਦੀ ਭੰਡੀ ਖਰਾਬੀ ਹੋਈ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਬਾਲੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਢੋਡੇ ਸ਼ਰੀਫ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਅਸੀਂ ਨਵਾਂ ਕਰਾਏ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗੋ ਕਾਫ ਵਾਲੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਭਰਾ ਹੈ ਇੱਕ ਟੱਬਰ ਹੈ ਇੱਕ ਬਰਾਦਰੀ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਕਣ ਅੱਗੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਮਲਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ FIR ਦਿੱਤੀ ਸਾਡੇ ਆ ਪਰਚਿਆਂ 'ਤੇ ਝੂਠੀ ਉਹ ਖਾਰਜ ਹੋਵੇ ਮੈਂ DPO ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਸੁਣੀ ਮੈਂ IG ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਵੀ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹਰ ਸਤਹ 'ਤੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਰ ਸਤਹ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂ ਸਾਹਿਬ ਇਨਕੁਆਇਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਮੈਰਿਜ ਕੀਤੀ ਹੈ ਝੂਠਾ ਪਰਚਾ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਫੈਰੰਗ ਦਾ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਦਈ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪਰਚਾ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਜਾਈਏ DPO ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਮੁਲਜ਼ਮ ਪਾਰਟੀ ਬਣੀ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਰਿਟ ਕਰਨ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਅਬੂਰੀਆਂ ਕਰਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਕ੍ਰਾਸ ਨਾ ਦਾ ਕਰਮ ਅਬੂਰੀਆਂ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਜਦ ਤੱਕ ਜਿੰਨਾ ਬੰਦਿਆਂ ਸ਼ਰ ਫਲਾਈ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਹੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਗੁੱਜਰ ਚਾਹੇ ਹੋਵੇ ਜ਼ੈਦ ਚਾਹੇ ਬੱਕਰ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ FIR ਹੋਵੇ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਬਰਾਮਦ ਹੋਣ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਭਾਵੇਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਗੁੱਜਰ ਹੈ ਇਹਨੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰਾਈ ਹੈ ਕੋਈ ਬੰਦੂਕਾਂ ਬਰਾਮਦ ਕਰੋ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਪਰਚਾ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਕਰੋ ਚਾਹੇ ਜ਼ੈਦ ਹੈ ਚਾਹੇ ਬੱਕਰ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ FIR ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਬੰਦੂਕਾਂ ਬਣਾ ਇਹ ਉਂਝ ਸਾਡੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਖਾਲੀ ਚੈੱਕ ਸਾਨੂੰ ਬੇਸਤ ਕਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਥੱਲੇ ਉਤਰੋ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਫਾਇਰਿੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਿਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਲਾ ਕੇ ਹੋਫੋ ਹਰਾਸ ਫੈਲਾਇਆ ਕਲਾਸ਼ਨ ਕੋਫਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰਸ਼ਟ ਵੱਜੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਸਾਡੀ ਖਾਲੀ ਗੱਡੀਆਂ ਜ਼ਿਸ਼ਾਨ ਸਾਡਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਫੁਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰੇਆਮ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਲੁਬਣਾ ਵਗੈਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਨੇ ਚਾਹੇ ਮੁੰਦਰੀ ਗੁੱਜਰ ਹੈ ਚਾਹੇ ਜ਼ੈਦ ਹੈ ਚਾਹੇ ਬੱਕਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਫਾਇਰਿੰਗ ਹੋਈ ਇੱਥੇ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੀ FIR ਹੋਵੇ ਦੀ ਉਹਦੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਬਰਾਮਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਵੀ ਜਾਊਂਗਾ ਬਾਕੀ ਉਹਲਾ ਆਲਾ ਲਾਸ਼ੀ
ਦੂਜਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ।